हाय एवरीवन भाई, आज राखी के दिन है और दिल्ली के मौसम इस तरह से है राखी के दिन में, और कितनी बारिश है। ठीक है, सर्व तरफ आप देखेंगे तो बारिश है, और इन बारिशों के बीच हमारी खूबसूरत सा ये पेड़ पौधों को आप देखिएगा। कैसा लगा, आप लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। ये देखिए, सो थैंक यू भाई वीडियो देखने के लिए। ये सब सजने का पौधा और एक्जोरा का ये सब पौधे जो है बहुत बढ़िया ग्रो हो रहा है भाई। ये मूसंदा का पौधा और ये सब तमाम ऐसे पौधे हैं, फूल देते रहता है। ये पौधे ऐसे पौधों में से हैं, फूल देते रहने वाला पौधे ये भी है। थैंक यू भाई।